समुद्रों के जानवरों के बारे में कुछ ऐसे अनोखे फैक्ट जिन्हें सुन के आपके होश उड़ जाए। क्या दोस्तों पता है सी हॉर्स दुनिया की एक ऐसी मछली है जिसकी गर्दन होती है और वे मेल होने के बाद भी बच्चे पैदा कर सकता है। नंबर 2, क्या दोस्तों आप जानते हो सेल्फिश एक ऐसी मछली है जो 109 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से पानी में तैर सकता है। नंबर 3, आपको जानकर हैरानी होगी कि ब्लू व्हेल मछली का दिल 200 किलो का होता है। नंबर 4, क्या दोस्तों आप जानते हो शार्क इस दुनिया में एकमात्र ऐसा जीव है जिसकी तबीयत कभी खराब नहीं होती क्योंकि उनका शरीर हर बीमारी से लड़ सकता है। अध्ययन के अनुसार शार्क को कैंसर भी नहीं हो सकता।